दोस्तों काफ़ी दोस्तों ने कहा है कि भाई हमारे मोबाइल में vidmate डाउनलोड नहीं होता है, तो हम कैसे डाउनलोड करें। तो दोस्तों आज की हमारी वीडियो के vidmate डाउनलोड कैसे करती हैं। तो दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब करें। मैं ऐसे ट्रिक्स लेकर आता रहता हूँ जिसमें आपको प्रॉब्लम होती है और मैं उसको सॉल्व करता हूँ। तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले आपने अपना ब्राउज़र ओपन करना है। आपके पास क्रोम है, यूसी ब्राउज़र कुछ भी है, मतलब कोई सा भी ब्राउज़र है, आपने उसको ओपन कर लेना है। मैं यूसी मिनी को ओपन करता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे आपने गूगल पर सर्च करनी है, गूगल पर सर्च करनी है vidmate डाउनलोड। vidmate डाउनलोड ये आ गया है, इसको मैंने सर्च कर दिया है। तो दोस्तों ये देखो, ये vidmate की ओरिजिनल वेबसाइट है। आपने इसी के ऊपर क्लिक करना है, पहले नंबर वाले पर। तो दोस्तों यहाँ पे देखें, आपको पहले ही ऑप्शन मिल जाता है फ्री डाउनलोड का। तो दोस्तों आपने इसके ऊपर क्लिक कर लेना है, स्टार्ट डाउनलोड। ये डाउनलोड का ऑप्शन आ गया है, इसको मैं डाउनलोड कर लेता हूँ। देखो दोस्तों ये डाउनलोड हो रही है और आप इसको आसानी से इंस्टॉल कर सकते हो। तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।